ये वीडियो पूरा देखना, ठीक है? बहुत मजा आएगा, हंसे हुए रोके नहीं आप, हंसते हंसते। अरे डॉक्टर साहब अब की इनके खसिया कैसो भी कह ठिकवाए दियो। हंसिया तो इनके सिर्फ सुइया से ठिकाई। अरे पापा, अरे वहां गए यार, ये तो उड़ा रहा था। मार दो डॉक्टर साहब, मार दो पोजीशन पे। अरे पापा अरे यार उन्हीं तरफ एक बैठा दी जब तरफ एक कोचे रहा सारे। क्या करा था पापा? अब तो सारे तो का हम खासे ना जब तो का ऊपर ले जाकर ऑपरेशन करी था। सही है। अरे कहाँ गए पापा? अरे पापा पकड़ो डॉक्टर साहब, पकड़ो। पापा कहाँ गए यार? अरे यार चलो डॉक्टर साहब, मुँह पकड़े। अरे कहाँ गए? डॉक्टर साहब यार मुँह पकड़े। लेके चलो ऊपर चलो खांसी छोड़े ना तो छोड़े ना। नहीं छोड़ भाई, इसे कैसे छोड़ दिया भाई? अरे यार, अरे वहाँ कहाँ है? अरे छुतिया ते काहे हुआ? पैसे हटवा हटा लिए पापा वाह है यार। यहाँ आई गए हो यार, तू तो भागा था धाए धाए। कहाँ गए? पापा यार तुम तो यार बंद करो हाथ जोड़ के। मैं नहीं आओ तो बताइए, यहीं आओ। चलो चलो पापा, ओ पापा। अरे वो है डॉक्टर। तहार काम ही ना हो, चलो लेटो तो बताई। नहीं ना चाचा। अरे तू ऊपर चलो ऊपर। पापा कहाँ गए? अरे वहाँ कहाँ है यार, तू एकदम से पग हुआ है हॉस्पिटल में, तो शांति से रहो। अरे कैसन मरीज है यार? नहीं होगा। अरे तहार काम ना हुआ यार, तू यहाँ से निकला तो किराए चीख काटा था। रुक जा चलो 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 डॉक्टर साहब। देखा प्राइवेट वार्ड में लेके चल। नहीं चलो क्या लागत है डॉक्टर साहब, आपकी रुक जाइए। अरे रुकिए तो इनके पप्पा। ए डॉक्टर साहब पता नहीं क्या कर रहा था, मुंह में से निकाल दी का। अरे नहीं ना निकाले यार, अब खास दिया। अरे शायद पेशाब करे खत्ती कहा था। अरे डॉक्टर साहब फिर मार फंसाई दियो। अरे यार हमें खोलो जल्दी यार। अरे यार रुक जा डॉक्टर साहब, तो पुलिस के अंदर पकड़ ली पापा का। अरे वो मुझे बनाई दियो का। अरे कैसे खोली यार? अरे पापा ये कहां फंसाई दियो, खोलो हमें। मुझे अपने घर जाना है। अरे पापा छोड़ाओ पहले यार। हां खोलो खोलो। यार पापा पीले में फंसाई दियो यार। अरे बस का खास है यार। अरे खासो पापा यार, निकला जाए हम वहां से। खांसी का रुका खासो कहाँ है? अरे यार खसिया ने काम करा था, लागत है बैटरिया लो हो गए।